भाई आज से ये भी अपने साथ रहेगा। क्यों, आज से पहले क्या अकेला रहता था क्या? हाँ, क्योंकि अब तक कोई जिगर वाले दोस्त ही नहीं मिले। अरे भाई ये वही है जिसके बारे में बात किया करता था। अच्छा, बहुत नाम सुना है तेरा, लेकिन देख हमारे साथ रहना तूने बहुत- अभी सिर्फ मेरा नाम ही सुना है दोस्त, मेरे कारनामे नहीं। राइफल दिखा के मुशायरे लुटिए, ऊपर से कूद के आज टूटिए।